रात के 2 बजे एक सीलिंग फैन डेड पाया गया। ये एक्सीडेंट नहीं, ये इलेक्ट्रिकल मर्डर है। मोटर ओवरहीटेड है, किलर ने हीट से अटैक किया है। लूज कनेक्शन, यही सबसे बड़ा सस्पेक्ट है। लूज कनेक्शन रेजिस्टेंस बढ़ाता है, हीट पैदा करता है और मोटर को डिस्ट्रॉय कर देता है। लूज वायरिंग को इग्नोर मत करो। मैं हूं इंस्पेक्टर वोल्ट सिंह। केस क्लोज्ड।